नमस्कार आप सभी को। सरोज स्मृति जो कविता है निराला के द्वारा लिखी हुई है और अनामिका द्वितीय भाग में संकलित है। इस कविता की रचना निराला ने अपनी पुत्री सरोज की मृत्यु के लगभग 3 महीने बाद 9 अक्टूबर 1935 ईस्वी में की थी। यह कविता सुधा के जनवरी 1936 ईस्वी के अंक में प्रकाशित हुई थी। सरोज निराला की अपनी पुत्री थी, जिसकी शादी निराला ने पंडित शिवशेखर द्विवेदी से किया था, किंतु विवाह के कुछ समय बाद ही सरोज बीमार पड़ गई और काल कलवित हो गई। ऐसा माना जाता है कि आर्थिक कमी के कारण निराला पुत्री की प्राण रक्षा करने में असमर्थ हो गए थे। सरोज स्मृति एक शोक गीत के साथ आत्मकथात्मक कविता भी है। इस कविता को हिंदी का प्रथम शोक गीत कहा जाता है। रामविलास शर्मा कहते हैं कि यह कविता एक स्मृति है। कवि ने पुत्री के जीवन की अनेक घटनाओं को स्मृति चित्र के माध्यम से कविता के कलेवर में इस कलात्मकता से व्यंजित किया है कि वे मार्मिक चित्र बनकर विह्वल कर देने वाले हो गए हैं। नंदुलारे वाजपेयी का कथन है, सरोज स्मृति निस्संदेह एक संश्लिष्ट रचना है, जिसमें सरोज की स्मृति के माध्यम से सरोज के साथ साथ निराला के जीवन की कथा, उनके संघर्ष की कथा, उनके दुख और कष्ट की कथा भी प्रस्तुत हो जाती है। गंगा प्रसाद पांडे कहते हैं कि निराला ने अपनी पुत्री सरोज की स्मृति में अपने निजी जीवन की कथा के साथ साथ युग जीवन की कथा भी कही है। हम अब शुरू करते हैं सरोज स्मृति। 19 पर जो प्रथम चरण, तेरा वह जीवन सिंधु तरण, तनय लिकर दृक्पात तरुण, जनक से जन्म की विदा अरुण, गीते मेरी तजरूप नाम, वर लिया अमर शाश्वत विराम, पूरे कर सुचितर सपर्याय, जीवन के अष्टादशाध्याय, चढ़ मृत्यु तरणी पर तू चरणन, चढ़ मृत्यु तरणी पर तूर्ण चरण, कह पीत पूर्ण आलोक वर्ण, कह पीत पूर्ण आलोक वर्ण, करती हूँ मैं यह नहीं मरण, सरोज का ज्योति शरण तरण, अशब्द अधरों का सुना भास, मैं कवि हूँ पाया है प्रकाश, मैंने कुछ अहरह निर्भर, ज्योतिष तरणा के चरणों पर, जीवित कवि ते शतहर जर्जर, छोड़कर पिता को पृथ्वी पर, तू गई स्वर्ग क्या यह विचार, जब पिता करेंगे मार्ग पार, यह अक्षम अति तब मैं सक्षम, तारूंगी कर गह दुस्तर तम, कहता तेरा पयाड़ सविनय, कोई न अन्यथा भावोदय, श्रावण नभ का स्तंभाधिकार, शुक्ला प्रथमा कर गई पार, धन्य मैं पिता निरर्थक था, कुछ भी तेरे हित न कर सका, जानना तो अर्थागमोपाय, पर रहा सदा संकुचित काय, लखकर अनर्थ आर्थिक पथ पर, हारता रहा मैं स्वार्थ समर, शुचिते पहना कर चिना सुख, रख सका न तुझे अत दधि मुख, छिणका न छीना कभी अन्न, मैं लख न सका वे दृग विपन्न, अपने आंसुओं अतः बिंबित, देखे हैं अपने ही मुखचित, सोचा है नत हो बार बार, यह हिंदी का स्नेहोपहार, यह नहीं हार मेरी भास्वर, वह रत्नहार लोकोत्तर वर, अन्यथा जहाँ है भाव शुद्ध, साहित्य कला कौशल प्रबुद्ध, हैं दिए हुए मेरे प्रमाण, कुछ वहाँ प्राप्ति को समाधान, पार्श्व में अन्य रख कुशल हस्त, गद्य पद्य में सभा व्यस्त, देखें वे हंसते हुए प्रवर, जो रहे देखते सदा समर, एक साथ जब शतघात पूर्ण, आते थे मुझ पर तुले तूर्ण, देखता रहा मैं खड़ा अपल, वह शरशेप व रण कौशल, व्यक्त हो चुका चिरतकारोत्कल, ऋतु युद्ध का रुद्र कंठ फल, और भी फलकित होगी वह छवि, जागे जीवन जीवन का रवि, लेकर कर कल तुलिका कला, देखो क्या रंग भरती विमला, वांछित उस किस लांछित छवि पर, फेरती स्नेह की कूची भर, अस्तु मैं उपार्जन को अक्षम, कर नहीं सका पोषण उत्तम, कुछ दिन को जब तू रही साथ, अपने गौरव से झुका माथ, पुत्री भी पिता गेह में स्थिर, छोड़ने के प्रथम जीर्ण अजीर, आंसुओं सजल दृष्टि की छलक, पूरी न हुई जो रही कलक,
प्राणों की प्राणों में दबकर कहती लघु लघु उसास में भर, समझता हुआ मैं रहा देख, हटती भी पथ पर दृष्टि टेक। तू सवा साल की जब कोमल, पहचान रही ज्ञान में चपल, माँ का मुख हो चुंबित चढ़ भरती जीवन में नवजीवन। वह चरित पूर्ण कर गई चली, तू नानी की गोद जा पली, सब किए वहीं कौतुक विनोद, उस पर उस घर निशिवासर भरे मोद। खाई भाई की मार विकल, रोई उत्पल दल दृग छल छल, चुमकारा सिर उसने निहार, फिर गंगा तट सैकत बिहार। करने को लेकर साथ चला, तू दह कर चली हाथ चपला, आंसुओं धुला मुख आंसोच्छल, लखती प्रसार व उर्मी ध्वल। तब भी मैं इसी तरह समस्त, कवि जीवन में व्यर्थ भी व्यस्त, लिखता अबाध गति मुक्त छंद, पर संपादक गण निरानंद। वापस कर देते पढ़ सत्वर, दे एक पंक्ति दो में उत्तर, लौटी रचना लेकर उदास, ताकता हुआ मैं दिशाकाश। बैठा प्रांतर में दीर्घ प्रहर, व्यतीत करता था गुनगुन कर, संपादक के गुण यथाभ्यास, पास की नोचता हुआ घास। अज्ञात फेंकता इधर उधर, भाव की चढ़ी पूजा उन पर, याद है दिवस की प्रथम धूप, थी पड़ी हुई तुझ पर स्वरूप। खेलती हुई तू परी चपल, मैं दूर स्थित प्रवास से चल, 2 वर्ष बाद धोकर उत्सुक, देखने के लिए अपने मुख। था गया हुआ बैठा बाहर, आंगन में फाटक के भीतर, मोढ़े पर ले कुंडली हाथ, अपने जीवन की दीर्घकात। पढ़ लिखे हुए शुभ 2 विवाह, हंसता था मन में बड़ी चाह, खंडित करने को भाग्य अंक, देखा भविष्य के प्रति आशंक। इससे पहले आत्मीय स्वजन सस्नेह कह चुके थे, जीवन सुखमय होगा विवाह कर लो, जो पढ़ी लिखी हो सुंदर हो। आए ऐसे अनेक परिणय, पर विदा किया मैंने सविनय, सबको जो अड़े प्रार्थना भर, नैनों में पाने को उत्तर। अनुकूल उन्हें जब कहा निडर, मैं हूँ मंगली मुड़े सुनकर। इस बार एक आया विवाह, जो किसी तरह भी हतोत्साह, होने को न था पड़ी अड़चन, आया मन में भर आकर्षण। उन नैनों का सासू ने कहा, वे बड़े भले जन हैं भैया। एंट्रेंस पास लड़की है वह, बोले मुझसे 26 ही तो, वर की उम्र ठीक ही है लकड़ी, लड़की भी 18 की है। फिर हाथ जोड़ने लगे, कहा वे नहीं कर रहे ब्याह आहा, हैं सुधरे हुए बड़े सज्जन, अच्छे कवि अच्छे विद्वजन, हैं बड़े नाम उनके शिक्षित, लड़की भी रूपवती समुचित, आपको यही होगा कि कहें हर तरह उन्हें वर सुखी रहें। आएंगे कल दृष्टि थी शिथिल, आई पुतली तो खिल खिल खिल, हंसती मैं हुआ पुनः चेतन, सोचता हुआ विवाह बंधन। कुंडली दिखा बोला एलो, आई तू दिया कहा खेलो, कर स्नान शेष उन्मुक्त केश, सासू जी रहस्य स्मित सुवेश। आई करने को बातचीत, जो कल होने वाली अजीत, संकेत किया मैंने अखिन्न, जिस ओर कुंडली छिन्न भिन्न। देखने लगी वे विस्मय भर, तू बैठे संचित टुकड़ों पर, धीरे धीरे फिर बढ़ा चरण, बाल्य की केलियों का प्रांगण। करपांज कुंज तारुण्य सुघर, आई लावण्य भार धर धर, कांपा कोमलता पर सस्वर, जयो मालकौस नव वीड़ा पर। नैस स्वप्न ज्यों तू मंद मंद, फुटी उषा जागरण छंद, कांपी भर नीच आलोक भार, कांपा वन कांपा दिक प्रसार। परिचय परिचय पर खिला सकल, नभ पृथ्वी द्रुम कलि किस लय दल, क्या दृष्टि अतल की सिक्त धार, ज्यों भोगावती उठी अपार। उमड़ता ऊर्ध्व को कल सलील जल, टलमल करता नील नील, पर बंधा देह के दिव्य बांध, छलकता दृगों से साध साध। फूट कैसा प्रिय कंठ स्वर, माँ की मधुरिमा व्यंजना भर, हर पिता कंठ की दृप्त धार, उलकलित रागिनी की बहार। बन जन्म सिद्ध गायिका तन्वी, मेरे स्वर की रागिनी बहल, साकार हुई
साकार हुई दृष्टि में सुघर, समझा मैं क्या संस्कार प्रखर। शिक्षा के बिना बना वह स्वर है, सुना न अब तक पृथ्वी पर। जाना बस पीक बालिका प्रथम, पल अन्य नीड़ में जब सक्षम। होती उड़ने को अपना स्वर, भर करती ध्वनित मौन प्रांतर तू। खिंची दृष्टि में मेरी छवि, जागा उर में तेरा प्रिय कवि। उन्मनन गुंज सज हिला कुंज, तरु पल्लव कलिदल पुंज पुंज। बह चली एक अज्ञात बात, चुमती केश मृदु नवल गात। देखती सकल निष्पलक नयन, तू समझा मैं तेरा जीवन। सासू ने कहा लख एक दिवस, भया अब नहीं हमारा बस। पालना पोसना रहा काम, देना सरोज को धन्य धाम। सुचिवर के कर कुलीन रख लख कर, है काम तुम्हारा धर्मोत्तर। अब कुछ दिन इसे साथ लेकर, अपने घर रहो ढूंढ कर वर। जो योग्य तुम्हारे करो ब्याह, होंगे सहाय हम सहोत्साह। सुनकर गुनकर चुपचाप रहा, कुछ भी न कहा न अहो न कहा। कुछ भी न कहा न अहो न अहा, ले चला साथ में तुझे कनक। ज्यों भिक्षुक लेकर स्वर्ण झनक। अपने जीवन की प्रभा विमल, ले आया निर्जगह छाया तल। सोचा मन में हत बार बार, ये कान्य कुब्ज कुलकुला अंगार। खाकर पत्तल में करें छेद, इनके कर कन्या अर्थ खेद। इस विषय बेली में विष ही फल, यह दग्ध मरुस्थल नहीं सुजल। फिर सोचा मेरे पूर्वजगण गुजरे जिस राह, वही शोभन होगा मुझको। यह लोक रीति कर दें पूरी, गो नहीं भीति। कुछ मुझे तोड़ते गत विचार, पर पूर्ण रूप प्राचीन भार। ढोने में हूँ अक्षम निश्चय, आएगी मुझ में नहीं विनय। उतनी जो रेखा करे पार, सौहार्द बंध की निराधार। वे जो जमुना के से कक्षार, पद फटे बिवाई के उधार। खाए के मुख ज्यों पिए तेल, चमरौधे जूते से सकेल। निकले जी लेते घोर गंध, उन चरणों को मैं यथा अंध। कल घ्राण प्राण से रहित व्यक्ति हो, पूजूं ऐसी नहीं शक्ति। ऐसे शिव से गिरिजा विवाह, करने की मुझको नहीं चाह। फिर आई याद मुझे सज्जन, है मिला प्रथम ही विद्वज्जन। नवयुवक एक सत्य साहित्यिक, कुल का निकुब्ज यह नैमित्तिक। होगा कोई इंगित अदृश्य, मेरे हित है हित यही स्पृश्य। अभिनंदनीय बंध गया भाव, खुल गया हृदय का स्नेह स्राव। खत लिखा बुला भेजा तत्क्षण, युवक भी मिला प्रफुल्ल चेतन। बोला मैं हूँ रिक्त हस्त, इस समय विवेचन में समस्त। जो कुछ है मेरा अपना धन, पूर्वज से मिला करूँ अपर्ण। यदि महाजनों को तो विवाह कर सकता हूँ, पर नहीं चाह। मेरी ऐसी दहेज देकर मैं मूर्ख बनूं, यह नहीं सुघर। बारात बुलाकर मिथ्या वह, मैं करूँगा नहीं ऐसा सुसमय। तुम करो ब्याह तोड़ता नियम, मैं सामाजिक योग के प्रथम। लग्न के पढ़ूंगा स्वयं मंत्र, यदि पंडित जी होंगे स्वतंत्र। जो कुछ मेरा वह कन्या का, निश्चय समझो कुल धन्या का। आए पंडित जी प्रजा वर्ग, आमंत्रित साहित्यिक ससर्ग। देखा विवाह आमूल नवल, तुझ पर शुभ पड़ा कलश का जल। देखती मुझे तू हंसी मंद, होठों में बिजली फंसी स्पंद। उर में भर झूली छवि सुंदर, प्रिय की अशब्द श्रृंगार मुखर। तू खुली एक उच्छ्वास संग, विश्वास स्तब्ध बंध अंग अंग। नत नयनों में आलोक उतर, कापा अधरों पर थर थर थर। देखा मैंने वह मूर्ति धीति, मेरे वसंत की प्रथम गीति। श्रृंगार रहा जो निराकार, रस कविता में उच्छ्वसित धार। गाया स्वर्गीय प्रिया संग, भरता प्राणों में राग रंग। रतिरूप प्राप्त कर रहा वही, आकाश बदल कर मन बना मही। हो गया ब्याह आत्मीय स्वजन, कोई थे नहीं न आमंत्रण। था भेजा गया विवाह राग, भर रहा न घर निश दिवस जाग। प्रिय मौन एक संगीत भरा, नवजीवन के स्वर पर उतरा। माँ की कुल शिक्षा मैंने दी, पुष्प सेज तेरी स्वयं रची। सोचा मन में वह शकुंतला, पर पाठ अन्य यह अन्य कला। कुछ दिन रह गृह तू फिर समोद, बैठी नानी की स्नेह गोद। मामा मामी का रहा प्यार, भर जलद धरा को ज्यों अपार। वे ही सुख दुख में रहे न्यस्त, तेरे हित सदा समस्त व्यस्त। वह लता वहीं की जहाँ कली, तू खिली स्नेह से हिली पली।
अंत भी उसी गोद में शरण ली मुंदे दृगवरण महारम मरण। तू भाग्यहीन की तू संबल युग वर्ष बाद जब हुई विकल। दुख ही जीवन की कथा रही क्या कहूँ आज जो नहीं कही। हो इसी कर्म पर वज्रपात यदि धर्म रहे नत सदा मात। इस पथ पर मेरे कार्य शकल हो भ्रष्ट शीत के शेष दल। कन्येगत कर्मों का अर्पण कर करता मैं तेरा तर्पण। जूही की कली से। तो जूही की कली कविता निराला के प्रथम काव्य संग्रह अनामिका 1923 से ली गई है। किससे ली गई है? अनामिका से 1923 में ली गई है। अनामिका काव्य को छायावादी कविताओं का मैनिफेस्टो कहा गया है। जूही की कली की रचना 1916 ईस्वी में हुई थी। निराला ने इसे रेडियो वार्ता में अपनी पहली रचना घोषित की है। जूही की कली कविता पर अश्लीलता का दोष मढ़ते हुए महावीर प्रसाद द्विवेदी ने सरस्वती पत्रिका में छापने से इनकार कर दिया था। जूही की कली कविता सन 1922 ईस्वी में आदर्श पत्रिका में छपी। उस समय शीर्षक के नीचे बांग्ला छंद लिखा हुआ था। अब हम पढ़ते हैं जूही की कली। विज्जन वन वल्लरी पर सोती थी सुहाग भरे स्नेह स्वप्न मग्न। अमल कोमल तनु तरुणी जूही की कली दृगबंध की शिथिल पत्रांक में वासंती निशा थी। विरह विधुर प्रिया संग छोड़ किसी दूर देश में था पवन जिसे कहते हैं मलयानिल। आई याद बिछुड़न से मिलन की वह मधुर बात। आई याद चांदनी की धुली हुई आधी रात। आई याद कांता की कमनीय गात। फिर क्या पवन उपवन सरसरित गहन गिरि कानन कुंज लता पुंजों को पार कर पहुँचा जहाँ उसने की केली कली खिली साथ सोती थी। जाने कहो कैसे प्रिय आगमन वह नायक ने चुमे कपोल। डोल उठी वल्लरी की लड़ी जिसे जैसे हिंडोल। इस पर भी जागी नहीं चूक क्षमा मांगी नहीं। निद्रालस बंकिम विशाल नेत्र बूंदे रही कीवा मतवाली थी यौवन की मदिरा पिए। कौन कहे निर्दय उस नायक ने निपट निठुराई की छोंकों की झड़ियों से सुंदर सुकुमार देह सारी झकझोर डाली। मसल दिए गोरे कपोल गोल चौंक पड़ी युवती चकित चितवन निज चारों ओर फेर। हेर प्यारे को सेज पास नम्र मुख हंसी खिली खेल रंग प्यासे संग। अब हम पढ़ेंगे आगे जागो फिर एक बार। अपरा से लिया हुआ है। प्यार जगाते हैं जागो फिर एक बार प्यार जगाते हुए हारे सब तार तुम्हें। अरुण पंख तरुण किरण खड़ी खोलती है द्वार। जागो फिर एक बार आंखें अलियों सी किस मधु की गलियों में फंसी। बंद कर पांखें पी रही मधु मौन अथवा सोई कमल कोरकों में बंद हो रहा गुजार। जागो फिर एक बार अस्ताचल चले रवि शशि छवि विभावरी में चित्रित हुई है देख यागिनी गंधा जगी। एकटक चकोर कोर दर्शन प्रिय आशाओं भरी मौन भाषा बहुभावमयी। घेर रहा चंद्र को चाव से शिशिर भार व्याकुल कुल खुले फूल झुके हुए। आया कलियों में मधुर मद उर यौवन उभार। जागो फिर एक बार प्यूरव पपीहे प्रिय बोल रहे सेज पर विरह विदग्ध वधू। याद कर बीती बातें रातें मन मिलन की मूंद रही पलकें चारों नयन जल ढल गए लघुतर कर व्यथा भार। जागो फिर एक बार हृदय समीर जैसे पोछो प्रिय नयन नीर। शयन शिथिल बाहें भर स्वप्निल आवेश में आतुर उर वसन मुक्त कर दो सब शुभते सुखोन्माद हो। छूट छूट अलस फैल जाने दो पीठ पर कल्पना से कोमन त्रितु कुटिल प्रसार कामी केस गुच्छ। तन मन थक जाएं मृदुसर भी सी समीर में बुद्धि बुद्धि में होलीन मन मन में जी जी में। एक अनुभव बहता रहे उभय आत्माओं में कब से मैं रही पुकार। जागो फिर एक बार उगे अरुणाचल में रवि आई भारती रति कवि कंठ में। क्षण क्षण में परिवर्तित होते रहे प्रकृति पट। गया दिन आई रात गई रात खुला दिन। ऐसे ही संसार के बीते दिन पक्ष मास वर्ष कितने ही हजार। जागो फिर एक बार।